अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक हैं दोस्तों। आज हमारे पास एक एलसीडी आई है, ये 19 इंच की। इसमें फॉल्ट है कि इसमें आवाज़ नहीं है, ठीक है दोस्तों। और ये देखें, ये बच्चों ने कहीं स्पीकर उंगलियां मार मार के स्पीकर वगैरह भी के फाड़ दिए हैं, ठीक है। और ये उनसे गिरी भी है, तो एक साइड पे ये पैनल भी आया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम इसको खोलेंगे और चेक करेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है, ठीक है दोस्तों। और एक ये भी बात बतानी थी दोस्तों कि माशाल्लाह से हमारे अभी 522 सब्सक्राइबर हो गए हैं आप लोगों की दुआ से। और हम और मज़ीद मेहनत करेंगे, मज़ीद और भी सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, ठीक है। ये सब आप लोगों की मोहब्बत है कि हमारे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो मैं कोशिश करता रहूँगा कि मज़ीद इस तरह की और भी आपके साथ वीडियो शेयर करता रहूँ, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम खोलते हैं एलसीडी को और अपने काम जारी करते हैं दोस्तों। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगा करें तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। और दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें और साथ में लगे घंटी के निशान को ज़रूर दबा के ऑल पे कर दिया करें, ताकि हमारी जो नई वीडियो आने वाली है वो भी आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों एलसीडी को हमने जो है अभी खोल लिया है। ये देखें, इसकी टेपें वगैरह मैंने उतार लिए हैं, साइडों से उन्होंने टेपों से इसको चिपकाया हुआ था, ठीक है। तो अभी जो है मज़ीद इसको हम खोलते हैं और दिखाते हैं आपको कि इसमें क्या क्या काम है और किस तरीके से करना है। ये दोस्तों हमने इसका कवर हटा दिया है। अभी हम इसका पैनल उठाते हैं। ये देखें, ये इसके अंदर की सूरत हाल है। इसके लॉक वगैरह सब टूट चुके हैं, ठीक है, जहाँ पे ये इसका पैनल बैठता है। और मज़ीद अब इसकी आवाज़ चेक करते हैं कि आवाज़ इसकी क्यों नहीं आ रही है, क्या प्रॉब्लम है इसमें आवाज़ की। दोस्तों कभी भी आपको किसी टीवी की आवाज़ चेक करनी हो तो उसको सबसे पहले हम ऑन करेंगे, ठीक है। ये हमने सेट ऑन कर दिया, ठीक है। अभी स्टैंड बाय से ऑन होगा ये सेट, ये देखिए ऑन हो गया। अभी हम इसमें केबल लगाएंगे। इसमें पैनल के ऊपर भी पट्टे आ रहे हैं, लेकिन हमारे पास ये आवाज़ के फॉल्ट में आया है। हमने इसकी आवाज़ को चेक करना है पहले नंबर पे, और दूसरे नंबर पे देखेंगे कि पैनल का क्या प्रॉब्लम है। ये सेट हमारा ऑन हो चुका है, केबल लगा दिए हमने। अभी हम इसकी आवाज़ फुल कर देते हैं। यहाँ से आवाज़ इसकी फुल 100 पे है। मेन्यू में जाएंगे, साउंड वाले ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ से सब ओके है। अभी हम इसको करेंगे सेट को ऑफ़। सेट को ऑफ़ करके हम इसका जो पैनल है उसको हटा देंगे यहाँ से, ठीक है। पैनल को हटा के फिर हम इसको चेक करते हैं दोस्तों। पैनल इसमें से मैंने हटा दिया है और इसके स्पीकर वाला जो जैक था वो भी मैंने निकाल दिया है, ठीक है। अभी हमने एक अलग से स्पीकर लगाया है इसके साथ, ठीक है। अलग से स्पीकर लगा के अभी हम इसके स्पीकर वाली जगह पे जैक लगाएंगे, तो उससे हमारा कंफर्म हो जाएगा। ये आवाज़ आ गई है, ठीक है दोस्तों। इसका मतलब ये हमारा कार्ड ओके है, हमारे स्पीकर ही ख़राब हैं जो कि फटे हुए हैं, ठीक है, जो मैंने आपको ये पहले भी दिखा चुका हूँ। अभी हम इसके स्पीकर चेंज करेंगे तो हमारी आवाज़ ओके हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, स्पीकर हमने इसके चेंज कर दिए। ये इसके फटे हुए स्पीकर हमने निकाल दिए हैं, ठीक है, दोनों। और इसकी जगह पे हमने ये नया स्पीकर लगा दिए हैं, ठीक है। अभी हम इसको ऑन करेंगे और ऑन करके फिर इसकी आवाज़ चेक करवाते हैं आपको। ये हमारा सेट ऑन हुआ, ठीक है दोस्तों। ये आवाज़ आ गई, सेट हमारा ऑन हो चुका है, बिल्कुल ओके। सॉरी दोस्तों, मैं इसकी ज़्यादा आवाज़ आपको नहीं सुना सकता, फिर कॉपीराइट का इशू आ जाता है। अभी हम सेट को फिटिंग करेंगे और फिर आपको चेक करवाते हैं दोस्तों। सेट को मैंने वैसे ही फिटिंग कर दिया है, ठीक है, मगर इसके लॉक वॉक तो सब टूटे हैं, बस इसको टेप के साथ चिपकाए। और अभी हम ये सेट ऑन करके आपको चेक करवा देते हैं। हमारे पास ये आवाज़ के फॉल्ट में आया था, आवाज़ हमने इसकी ओके कर दी है, ठीक है। बाकी इसमें जो कभी कभी पैनल में लाइनिंग आती है वो ये गिरा हुआ है, इस वजह से आती है आवाज़ इसकी ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक और वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।